Yes, students, today I'm going to revise chapter political parties. So first of all, in the beginning, what is political party? A group of people that come together to contest elections and to form government, that is known as political party. And in India, we have nationalist political parties, regional, so many regional political parties. So what functions political parties perform? First of all, to select the candidates and then contest elections. Select the candidates who contest elections and then issue manifesto to mold public opinion in their favor. In manifesto, political parties keep its policies and programs, and by this it tries to attract the voters. And then a political party that wins the election, that form government and make rules for the country, run the government. The political party that wins the election, that party form the government. Party that does not win the election, play the role, and second competitor, play the role of the opposition. And in our country, you know it very well, opposition party also plays a great role. It keeps an eye on the functioning of ruling party. It highlights its failures and forces it to fulfill its promises that ruling party has done in its manifesto. As I've told you, the political parties issue their manifesto in which they issue their policies and programs. So opposition party highlights the failures and forces the ruling party to fulfill its promises that it has done in its manifesto. Political party also give political education during campaigning to the people. So political party in our country performs various functions. So next is, how many types of parties do we have in India? First of all, we will tell one party. India mein to humari multi-party system hai, theek hai? In India, we are having nationalist party, regional parties. Nationalist party, for example, aap keh sakte ho Congress, BJP, BSP, CPI, CPIM, Nationalist Congress Party, Trinamool Congress. To ye sari nationalist hai. Jaise hum baat kare Shiv Sena, Shromani Akali Dal, Lok Dal, Haryana ki ye jo, these are regional political parties. To India mein to hum kahenge nationalist and regional, bahut sari regional political parties hain. More than 752 political parties are registered by Election Commission, because Election Commission recognizes the parties as national or regional. So, parties hoti kitne types ki hain? Pure world mein one party system, bi-party system, different countries mein different types of parties hain. One party system kisi country ne opt kiya hua hai, kuch countries ne bi-party system. And in our country, we are having multi-party system. So one party kahan pe? One party system. That is, learn it. One party system that is found in China. One party system is found in China. A one party system, there are other political parties. Ye nahi hai ki wahan pe aur parties nahi hai. There are various other political parties, but only one party is given chance to come in power, and that is Communist Party. वहाँ का election system ही ऐसा है कि सिर्फ एक ही party को power में आने दिया जाता है, and that is Communist Party. There are other political parties in China, but election system does not allow them to come in power. Only one party is given chance to come in power, and that is Communist Party. तो China में one party system है. So there is no competition in China between political parties, because only one party has given chance to come in power. So kahin na kahin hum kahenge this system, ye one party system is not good option for democracy. Kyunki democracy mein to competition hona chahiye, but there is no competition. Theek hai, ek to ye hai, one party system. Fir aap karoge bi-party system. Bi-party system is found in USA and UK.
अब यहाँ पे क्या इन बाई पार्टी सिस्टम मेजर चांसेस टू कम इन पावर आर गिवन टू टू पॉलिटिकल पार्टीज. टू पार्टीज में हमेशा कॉम्पिटिशन रहता है, कभी एक पावर में आ जाती है कभी दूसरी. जैसे फॉर एग्जांपल हमारी यहाँ पे भी तो ऐसे होता है, बट हमारे यहाँ पे कोलिजन गवर्नमेंट आती है. कभी कांग्रेस, नो डाउट एट प्रेजेंट वी आर नॉट हैविंग कोलिजन गवर्नमेंट एट प्रेजेंट इन अवर कंट्री, वी आर हैविंग बीजेपी. तो कोलिजन नहीं है, बीजेपी अपने आप उसने मेजोरिटी शो की, बट कांग्रेस जब पहले कांग्रेस थी तो इन अवर कंट्री वी आर हैविंग कोलिजन गवर्नमेंट. कांग्रेस ने दूसरी पार्टीज के साथ हैंड ज्वाइन करके गवर्नमेंट बनाई थी. But in UK and USA, there are several political parties and they win seats in the legislative assembly. They win seats in the parliament. But major chances to come in power are remains with the hands of only between two political parties. वहाँ पे two parties के हाथ में ही रहते हैं chances to come in power. बाकी parties no doubt can get seats in parliament. But वो parties government नहीं बनाती. जो गवर्नमेंट बनाती हैं पार्टीज वो सिर्फ वहाँ पे टू पार्टीज में ही क्लैशेस, टू पार्टीज में ही कंपटीशन रहता है. बट फिर भी हम कहेंगे कि स्टिल देयर इज कंपटीशन, दो अदर पार्टीज हैव नॉट गिवन फेयर चांस इन यूके एंड यूएसए टू कम इन पावर, बट स्टिल देयर इज कंपटीशन. कंपटीशन तो है ना, दो ओनली बिटवीन टू पार्टीज, चाहे दो में ही है बट है तो है ना. बट वेयर एज इन चाइना देयर इज नो कॉम्पिटिशन. चाइना में तो कॉम्पिटिशन ही नहीं है, सिर्फ एक ही पार्टी को, एंड वन पार्टी यू नो इट वेरी वेल कैन बिकम डिक्टेटरियल एट एनी टाइम. तो यहाँ पे कॉम्पिटिशन है बट ओनली बिटवीन टू पॉलिटिकल पार्टीज. ठीक है, नेक्स्ट मल्टी पार्टी सिस्टम. तो आपको ये मल्टी पार्टी सिस्टम आपको हो गया दैट इज फाउंड इन इंडिया. अभी मैंने आपको बताया मोर देन 750 पार्टीज आर रजिस्टर्ड बाय इलेक्शन कमीशन इन अवर कंट्री. तो हमारी कंट्री में तो बहुत सारी पार्टीज हैं. तो इन अवर कंट्री पॉलिटिकल पार्टी सबको चांस दिया जाता है. व्हेन पॉलिटिकल पार्टी कैनॉट शो इट्स मेजोरिटी इट हैज टू ज्वाइन हैंड्स विद अदर पॉलिटिकल पार्टी एंड फॉर्म गवर्नमेंट एंड दैट इज नोन एज कोलिशन गवर्नमेंट. तो हमारी कंट्री में कई बार क्या होता है, जब एक पार्टी अपनी मेजोरिटी शो ना कर पाए आफ्टर इलेक्शंस, पार्टी कैन नॉट शो इट्स मेजोरिटी एंड देन इट हैज टू ज्वाइन हैंड्स विद अदर पॉलिटिकल पार्टीज टू शो मेजोरिटी एंड टू फॉर्म गवर्नमेंट. तो वो बन जाती है कोलिशन गवर्नमेंट बाय ज्वाइनिंग हैंड्स विद अदर पॉलिटिकल पार्टीज. तो इन इंडिया वी आर हैविंग मल्टी पॉलिटिकल पार्टीज. तो एवरीवन हैज से इन पॉलिटिक्स, इन मल्टी पार्टी सिस्टम एवरीवन हैज से इन पॉलिटिक्स. In India, we are having people of diverse group, so everyone has same politics by multi-party system. ठीक है, तो इंडिया जैसी कंट्री के लिए ये वाला सिस्टम सुटेबल है, बिकॉज इंडिया में डाइवर्सिटी है एंड विद द हैविंग मल्टी-पार्टी सिस्टम तो हर एक की आवाज जो है, हर एक की जो आवाज सुनी जाती है इन पॉलिटिक्स, everyone has say in politics. अब अगर मैं कहूँ तो which system is best? Which is best? मोस्टली बच्चे इसको बेस्ट कहते हैं, बट नहीं, हमने कहना वी कांट से एनी सिस्टम बेस्ट. वी किसी, हम किसी को भी बेस्ट नहीं कह सकते, बिकॉज इट डिपेंड अपॉन द ज्योग्राफिकल एंड एथनिक वेरिएशन ऑफ द कंट्री विच सिस्टम सूट्स इट. वी कांट से एनी सिस्टम वन पार्टी, बाई पार्टी, मल्टी पार्टी, हम किसी को भी बेस्ट नहीं कहेंगे, बिकॉज इट डिपेंड्स अपॉन द geographical and ethnic variation of the country which system suits it. For example, अब आपने एक एक करके सबको justify करना है. For example, with one party system, China is a developed nation. One party होके भी China developed nation है, but we can't say one party system is good option for democracy because there is no competition. फिर हम कहेंगे bi-party system. Bi-party system is found in UK and US and both are developed nations, but no fair chances are given to other parties to come in power. तो हमने साथ में drawback भी बता दिया. फिर हम कहेंगे multi-party system. In multi-party system, everyone has seen politics and for country like India, it is suitable because in India, people of diverse group live and they have seen politics. But in multi-party system, there are chances of clashes between the political parties. तो पार्टीज एक दूसरे को ब्लेम करती रहती हैं. तो
तो इन मल्टी पार्टी सिस्टम हम कहेंगे कि क्लैशेस के चांसेस बहुत ज्यादा रहते हैं. तो वी कांट से एनी सिस्टम बेस्ट बिकॉज इट डिपेंड्स कौन के विच सिस्टम उसे सूट कर गया, कौन सा सिस्टम उसके लिए ज्योग्राफिकल एंड एथनिक वेरिएशन के अकॉर्डिंग विच सिस्टम सूट्स द कंट्री. वी कांट से एनी सिस्टम बेस्ट. तो इस वे से आपने आंसर कर दिए. फर्स्ट ऑफ ऑल टाइप्स ऑफ पार्टी, वन पार्टी, बाई पार्टी, मल्टी पार्टी, देन विच इज बेस्ट. विच इज बेस्ट को आपको फिर बताना है कि हम किसी को भी बेस्ट नहीं कह सकते, क्योंकि क्यों नहीं बेस्ट कह सकते, क्योंकि हर कंट्री की अपनी ज्योग्राफिकल एथनिक वेरिएशन के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है उसे कौन सा सिस्टम सूट करेगा. इट डिपेंड्स अपॉन द एथनिक एंड ज्योग्राफिकल वेरिएशन ऑफ द कंट्री विच सिस्टम सूट्स इट. हम किसी को भी बेस्ट नहीं कहेंगे. वन पार्टी के साथ चाइना इज ट्वेल्थ नेशन, ठीक है, बट चाइना में हम कहेंगे कि अदर पार्टी से हैव नॉट गिवन चांस एंड ओनली वन पार्टी हैज गिवन चांस टू कम इन पावर. तो वन पार्टी सिस्टम इज नॉट गुड ऑप्शन फॉर डेमोक्रेसी बिकॉज देयर इज नो कॉम्पिटिशन. फिर हम कहेंगे यूएस एंड यूके बोथ आर डेवलप्ड नेशन विद बाई पार्टी सिस्टम एंड देयर इज कॉम्पिटिशन ऑल्सो, बट नो फियर चांसेज आर गिवन टू अदर पार्टीज टू कम इन पावर और टू फॉर्म गवर्नमेंट. इन इंडिया देयर इज मल्टी पार्टी सिस्टम, एवरी वन हैज सेम पॉलिटिक्स एंड फॉर कंट्री लाइक इंडिया दिस सिस्टम इज सुटेबल, बट वी कांट से इट बेस्ट बिकॉज इन मल्टी पार्टी सिस्टम देयर आर चांसेज ऑफ क्लैशेज बिटवीन पॉलिटिकल पार्टीज. तो इस वे से आप इस क्वेश्चन को बता सकते हो, ठीक है. Next is challenges faced by political parties. What are the challenges faced by political parties? Challenges. तो इसमें आप बताओगे, first of all तो आप बताओगे lack of internal democracy. लैक ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी. इसमें आप बता दोगे कि पॉलिटिकल पार्टीज जो है ना नेवर मेंटेन रजिस्टर ऑफ देयर मेंबर्स. पॉलिटिकल पार्टीज नेवर मेंटेन रजिस्टर ऑफ देयर मेंबर्स एंड टॉप पार्टी लीडर्स सेलेक्ट द कैंडिडेट्स फॉर द इलेक्शंस. जब इलेक्शंस आते हैं ना कौन उन्हें लीडर जो भी कैंडिडेट्स होते हैं दे आर सिलेक्टेड बाय टॉप पार्टी लीडर्स. हमारी कंट्री में कोई भी इंटरनल इलेक्शंस नहीं करवाए जाते पार्टी में टू सिलेक्ट द कैंडिडेट्स. तो आप इस सबको लिखोगे कि लैक ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी में कि इन अवर कंट्री पॉलिटिकल पार्टीज डू नॉट मेंटेन रजिस्टर ऑफ देयर मेंबर्स व्हाइल सिलेक्टिंग कैंडिडेट्स ओनली टॉप पार्टी लीडर्स सिलेक्ट देम. No internal elections are conducted by the party to select the candidates, whereas in UK and USA, while selecting candidates, internal elections are conducted by political parties. तो UK, USA में कब internal elections करवा के candidates को select किया जाता है, whereas in India, these decisions select the candidates जो भी है सब कौन लेता है, top party leaders. And all the major decisions are taken by top party leaders. They never consult with the members. Members have to follow them. वो सिर्फ उनको follow करना होता है. So only top party leaders take all the major decisions. So there is lack of internal democracy. ठीक है. Next आप बता दोगे कि हमारी country में first of all तो आपने बताया कि top party leaders टॉप पार्टी लीडर्स ही सब डिसीजंस लेते हैं, ठीक है. नेक्स्ट हम बताएंगे फर्स्ट ऑफ ऑल लैक ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी. नेक्स्ट यू विल टेल डायनेस्टिक सक्सेशन. डायनेस्टिक सक्सेशन डायनेस्टिक सक्सेशन. अब इसमें आप बताओगे डायनेस्टिक सक्सेशन में जो कैंडिडेट्स होते हैं ना मोस्टली दे आर फ्रेंड्स रिलेटिव्स या फैमिली मेंबर्स होते हैं टॉप पार्टी लीडर्स के. तो हम कहेंगे पॉलिटिकल पार्टीज ऑलवेज गिव चांस टू देयर फ्रेंड्स रिलेटिव्स फैमिली मेंबर्स टू कम इन पावर. हमेशा वो उनको चांस देते हैं अपने फैमिली मेंबर्स को फ्रेंड्स को रिलेटिव्स को टू कम इन पावर और टू रीच एट हायर पोजिशन. दो समटाइम्स दे आर नॉट केपेबल दो दे आर नॉट केपेबल बट दे आर गिवन चांस. वेयर एज कैंडिडेट्स हु आर डिजर्विंग केपेबल they are not given chance due to lack of resources. Was it clear? Dynastic succession. K
एक पॉलिटिकल पार्टी गिव चांस टू इट्स फ्रेंड्स रिलेटिव्स फैमिली मेंबर्स टू कम इन पावर और टू रीच एट हायर पोजीशन एंड कैंडिडेट्स विच आर केपेबल डिजर्विंग ऑनेस्ट दे आर नॉट गिवन चांस ड्यू टू लैक ऑफ रिसोर्सेज. तो इसमें आप डायनेस्टिक सक्सेशन में ये बता दोगे. नेक्स्ट यू विल राइट अबाउट मनी एंड मसल पावर. मनी एंड मसल पावर. तो इसमें आप बताओगे द मेन एम ऑफ पॉलिटिकल पार्टी. द मेन एम ऑफ पॉलिटिकल पार्टी इज टू विन द इलेक्शंस एंड दैट्स व्हाई समटाइम्स दे गिव चांस टू रिच एंड क्रिमिनल्स because parties on the view that by using money and muscle power they would win the elections. So in this way we can say money and muscle power is also used by political parties. So next, this is the major challenge faced by a political party. Next aap kahoge no meaningful choice. No meaningful choice. I have told you that political party issue its manifesto before the elections. Party, all the parties issue their manifesto to attract the voters. And these days, you know, all the parties are trying to make their manifesto best. So the manifesto of all the parties these days is going to be same. So in this way, parties do not give meaningful choice to the voters. Voters get confused in whose favor they have to cast their vote because manifesto of all the parties these days going to be same. And next, aap keh sakte ho defection. Defection. Isme aap keh sakte ho in our country, political leaders change their party after elections to come in power or to get cash rewards. Sometimes they change their party to come in power or to get cash rewards. So they are indulged in defection. Wo apni party change kar lete hain to get cash rewards and to come in power or to get high position in the party. Unko kai bar high position mil jati hai in the party. So that's why they change their party. आपने कभी note किया होगा some of the political leaders they are changing their parties. वो अपनी parties change कर लेते हैं before election या after. वो parties change करते रहते हैं. ऐसा क्यों? Because for cash reward or sometimes to get high position in the party. So in this way we can say they are indulged in defection. चाहे government ने अब anti defection law pass कर दिया हुआ है. तो एंटी डिफेक्शन लॉ से हम ये नहीं कहेंगे कि डिफेक्शन खत्म हो गई. वी कैन वी से के विद द कमिंग ऑफ एंटी डिफेक्शन लॉ डिफेक्शन जो है ना वो डाउन चली गई है. डिफेक्शन कम्स डाउन बट अभी भी वो गोइंग ऑन, अभी भी वो चली जा रही है. डिफेक्शन अभी भी हो रही है बट डाउन जा चुकी है. पहले ज्यादा होती थी, अब कम हो चुकी है बिकॉज गवर्नमेंट हैज पास्ड एंटी डिफेक्शन लॉ. No, write the challenges faced by political parties. Can you write first of all dynastic succession? इसमें आप क्या बताओगे कि parties give chance to their friends, relatives, family members to come in power. तो फिर हम कहेंगे कि candidates who are deserving, honest, capable, they are not given chance as due to lack of resources. फिर हमने बताया lack of internal democracy. इसमें हमने कहा कि हमारी country में कभी भी internal elections party नहीं करवाती to select the candidate. ओनली टॉप पार्टी लीडर जो होते हैं ना दे सिलेक्ट द कैंडिडेट. टॉप पार्टी लीडर ही कैंडिडेट को सिलेक्ट करते हैं एंड डिसीजंस जितने भी लिए जाते हैं दे आर टेकन बाय टॉप पार्टी लीडर्स. टॉप पार्टी लीडर्स लेते हैं, दे नेवर कंसल्ट विद द मेंबर्स. वो मेंबर्स के साथ कंसल्ट नहीं करते. फिर हमने कहा कि मनी एंड मसल पावर. मेन एम ऑफ पार्टीज टू विन द इलेक्शन. पार्टी का मेन एम क्या होता है? इलेक्शन जीतने से. So that's why sometimes party give chance to rich and criminals because they are on the view that by using money and muscle power, they would win the elections. फिर हमने कहा no meaningful choice. Party कभी भी meaningful up choice नहीं देती voters को because ideology of all the parties is in these days is going to be same because all the parties are trying to make their best ideology to attract the voters. So in this way these days voters are confused, they do not know in whose favor they have to cast their vote. ठीक है. फिर हम कहेंगे defection.
तो हमारी कंट्री में क्या है कि सम ऑफ द पॉलिटिकल लीडर्स दे चेंज देयर पार्टी फॉर कैश रिवॉर्ड्स और समटाइम्स टू कम इन पावर और टू रीच एट हायर पोजिशन. तो इन दिस वे दे आर इंडल्ज्ड इन डिफेक्शन. सो दीज आर द मेजर चैलेंजेस फेस्ड बाय पॉलिटिकल पार्टीज दीज डेज. अब अगर आपसे कोई पूछे हाउ टू ब्रिंग रिफॉर्म्स इन पॉलिटिकल पार्टीज, पार्टीज में रिफॉर्म्स कैसे लाए जा सकते हैं, तो हमें इन्हीं जो हमने चैलेंजेस लिखे हैं ना, इन्हीं को ही हम इम्प्रूव कर देंगे. तो हम कहेंगे कि इन दिस वे वी कैन ब्रिंग रिफॉर्म्स, इन दिस वे रिफॉर्म्स कैन बी इंट्रोड्यूस्ड इन पॉलिटिकल पार्टीज. फर्स्ट ऑफ ऑल हम कहेंगे रोल प्लेड बाय पॉलिटिकल पार्टी, पार्टी खुद भी अपने आप में रिफॉर्म ला सकती है. फिर हम कहेंगे रोल प्लेड बाय गवर्नमेंट, फिर हम कहेंगे रोल प्लेड बाय पीपल. थ्री पार्ट्स में इस क्वेश्चन को हम बांट के करेंगे तो इट विल बिकम इजी फॉर यू टू लर्न. इसको अपने आप फ्रेम कर सकते हो अगर आप इसे थ्री पार्ट्स में बांट लेते हो. फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप कह सकते हो रोल प्लेड बाय पॉलिटिकल पार्टी का, पार्टी अपने आप में कैसे रिफॉर्म लाए. आप ये जो सब मैंने चैलेंजेस बताए हैं लिखो कि पार्टी शुड नॉट फॉलो डायनेस्टिक सक्सेशन, इट शुड सेलेक्ट द ऑनेस्ट एंड केपेबल कैंडिडेट्स. तो फिर आपको बताना चाहिए कि पार्टी शुड कंडक्ट इंटरनल इलेक्शंस वाइल सेलेक्टिंग द कैंडिडेट्स लाइक यूके एंड यूएसए, उसे इंटरनल इलेक्शंस करवाने चाहिए. ठीक है, टॉप पार्टी लीडर शुड कंसल्ट द मेंबर्स वाइल टेकिंग मेजर डिसीजंस. इसमें आप जो जो पार्टी का आपको लगता है, जैसे है ना, पार्टी शुड नॉट यूज मनी एंड मसल पावर. ठीक है, नॉन सीरियस कैंडिडेट शुड नॉट गिवन चांस बाय द पॉलिटिकल पार्टी. तो ये सारा आप पॉलिटिकल पार्टीज में लिख सकते हो. ठीक है, रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस बाय पॉलिटिकल पार्टी. तो अगर पार्टी ये सब कुछ करेगी तो वो खुद ही रिफॉर्म्स ले आएगी. फिर हम कहेंगे रोल प्लेड बाय गवर्नमेंट. तो हम सबसे पहले तो डिफेक्शन वाला ही पॉइंट उठाएंगे कि डिफेक्शन पॉलिटिकल लीडर्स वर इंडल्ज्ड इन डिफेक्शन, दे आर नॉट गिवन चांस टू गेट सीट इन द पार्लियामेंट, उन्हें पार्लियामेंट में सीट ही नहीं मिलनी चाहिए. ठीक है, फिर हम कहेंगे कि इलेक्शन कमीशन जो है ना, दैट शुड बी स्ट्रिक्ट ड्यूरिंग द इलेक्शन, रिगिंग शुड नॉट बी डन, बूथ कैप्चरिंग शुड नॉट बी डन, ये सब कुछ उनको चेक करना चाहिए. और वोटिंग शुड मेड कंपल्सरी, लोगों को इंकरेज करना चाहिए. अवेयरनेस शुड क्रिएट अमंगस्ट वोटर्स टू कास्ट देयर वोट, वोटिंग शुड मेड कंपल्सरी. तो सब कुछ इलेक्शन कमीशन भी कर सकते हैं. ठीक, फिर हम कहे रोल प्लेड बाय पीपल. सबसे पहले तो हम कहेंगे कि पीपल शुड बी अवेयर, लोगों को अवेयर होना चाहिए. पीपल शुड बी अवेयर, दे शुड नो द वैल्यू ऑफ देयर वोट, दे शुड कास्ट देयर वोट, दे शुड कास्ट देयर वोट इन द फेवर ऑफ द कैंडिडेट whom they think best. They should not give importance to their caste and religion while casting vote. तो इस वे से हम बताएंगे कि लोगों को भी अवेयर होना चाहिए. दे शुड गिव देयर वोट इन द फेवर ऑफ द कैंडिडेट हु इज डिजर्विंग, हु इज ऑनेस्ट एंड हु हैव नॉलेज अबाउट पॉलिटिक्स. आप ऐसे कहोगे नॉन सीरियस कैंडिडेट शुड नॉट बी सिलेक्टेड बाय द, शुड नॉट बी गिवन चांस बाय द पीपल. तो इस वे से आप बताओगे. ठीक है, कास्ट रिलीजन को बॉदर नहीं करना चाहिए वाइल कास्टिंग देयर वोट, वोटिंग को उनको अपने वोट की वैल्यू समझनी चाहिए. फिर हम कहेंगे इन आवर कंट्री 75-80% पीपल ओनली कास्ट देयर वोट एंड 25-20% पीपल दे डू नॉट कास्ट देयर वोट. सो वी कैन से कैंडिडेट हु आर रूलिंग दे आर नॉट ट्रू कैंडिडेट बिकॉज 25% पीपल हैव नॉट सेलेक्टेड दैम. तो इस वे से हम कहेंगे वी वॉन्ट टू सेलेक्ट द, we want to bring our two representatives. The voting should made compulsory. People should know the value of their vote. They should cast their vote. तो लोगों को अपनी वोट की वैल्यू पता होनी चाहिए, उन्हें अपनी वोट डालनी चाहिए. तो इस वे से इन दिस वे वी कैन ब्रिंग रिफॉर्म्स इन आवर पॉलिटिकल पार्टीज. तो इस वे से आप लिख सकते हो हाउ टू ब्रिंग रिफॉर्म्स इन पार्टी. फर्स्ट ऑफ ऑल तो पार्टी कैसे रिफॉर्म्स लाएगी, पार्टी कभी भी नॉन सीरियस कैंडिडेट को चांस ही ना दे. फिर हम कहेंगे पार्टी मनी एंड मसल पावर ही ना यूज करें. फिर हम कहेंगे डायनेस्टिक सक्सेशन, पार्टी को अपने फ्रेंड्स रिलेटिव्स फैमिली मेंबर्स को इम्पोर्टेंस नहीं देनी चाहिए, डिजर्विंग कैंडिडेट्स को उसे पावर में लाना चाहिए. फिर हम कहेंगे इंटरनल इलेक्शंस करवाने चाहिए वाइल सेलेक्टिंग कैंडिडेट्स, टॉप पार्टी लीडर्स को बाकियों से कंसल्ट करना चाहिए, बाकी मेंबर्स के साथ कंसल्ट करके डिसीजंस लेने चाहिए. ये सब हम उसमें बता देंगे. फिर हम बताएंगे कि रोल प्लेड बाय गवर्नमेंट, गवर्नमेंट क्या क्या करे. सबसे पहले तो डिफेक्शन, जो उसने एंटी डिफेक्शन लॉ पास किया है, गवर्नमेंट शुड बी स्ट्रिक्ट, उस लॉ को लेके गवर्नमेंट को स्ट्रिक्ट होना चाहिए. स्टिल लीडर्स वर इंडल्ज्ड इन डिफेक्शन, दे शुड नॉट गिवन चांस टू गेट सीट इन द पार्लियामेंट, उन्हें पार्लियामेंट में सीट नहीं देनी चाहिए. फिर हम कहेंगे कि ड्यूरिंग इलेक्शन इलेक्शन कमीशन शुड बी स्ट्रिक्ट, रिगिंग शुड बी चेक्ड,
बूथ कैप्चरिंग शुड बी चेक्ड, तो फिर हम कहेंगे कैंडिडेट्स हु आर डिमांडिंग वोट इन द नेम ऑफ कास्ट एंड रिलीजन शुड नॉट बी अलाउड, रिलीजियस सीक्रेट सिंबल्स जो यूज करते हैं ड्यूरिंग इलेक्शंस दे शुड नॉट बी अलाउड, तो उस वजह से हम कहेंगे इलेक्शन कमीशन को भी स्ट्रिक्ट होना चाहिए ड्यूरिंग इलेक्शंस, ठीक है। फिर हम कहेंगे कि रोल प्लेड बाय पीपल, फिर हम कहेंगे इन अवर कंट्री पावर्स आर इन द हैंड्स ऑफ पीपल एंड पीपल सेलेक्ट द कैंडिडेट्स थ्रू इलेक्शंस, लोग ही कैंडिडेट्स को सिलेक्ट करते हैं थ्रू इलेक्शन, सबसे पहले तो वोटिंग शुड बी कंपल्सरी, पीपल शुड नो द वोट वैल्यू ऑफ देयर वोट, लोगों को अपने वोट की वैल्यू पता होनी चाहिए, दे शुड कास्ट देयर वोट एंड दे शुड नॉट गिव इम्पोर्टेंस टू द कास्ट एंड रिलीजन ऑफ द कैंडिडेट, तो इस वजह से हम कहेंगे कि लोगों को प्रॉपर अपनी वैल्यू वोट की वैल्यू जो है उसके बारे में नॉलेज होनी चाहिए, पीपल शुड कास्ट देयर वोट, तो अगर 100% वोटिंग हो जाएगी देन टू कैंडिडेट्स कैन कम इन पावर, बट अभी ओनली 75-80% पीपल हैव कास्टेड देयर वोट एंड रेस्ट ऑफ द पीपल दे डू नॉट कास्ट देयर वोट, वो अपनी वोट ही नहीं डालते, इट मीन्स कैंडिडेट्स हु आर रूलिंग दे आर नॉट ट्रू रिप्रेजेंटेटिव, ये ट्रू कैंडिडेट्स नहीं है बिकॉज 25% पीपल हैव नॉट कास्टेड देयर वोट, दे हैव नॉट सेलेक्टेड देम, तो इन दिस वे वी कैन ब्रिंग रिफॉर्म्स इन द पॉलिटिकल पार्टीज, तीनों अगर तीनों तरफ से रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस हो जाएंगे देन पार्टीज वी कैन ब्रिंग रिफॉर्म्स इन द पॉलिटिकल